सुनहरी चिड़िया जो जंगल में चमकती पंखों वाली थी, हर किसी को अपनी सुंदरता से मोहित करती थी। एक दिन उसने सुना कि जंगल के पीछे गहरी घाटी में एक रहस्यमय झरना है, जहाँ के पानी में जादुई फल उगते हैं। वह उत्साहित होकर उड़ चली। रास्ते में घने पेड़ों, छलांग लगाती बिल्लियों और ऊंची पहाड़ियों का सामना किया। एक नदी पार करते समय उसे एक छोटी कछुआ मिली, जिसने उसे सुरक्षित मार्ग दिखाया। अंत में सुनहरी चिड़िया झरने तक पहुंची और वहां के जादुई फलों का आनंद लिया। उसकी बहादुरी और मित्रता से जंगल के सभी जानवर हैरान रह गए। साहस, जिज्ञासा और मित्रता से कोई भी मुश्किल रास्ता आसान हो सकता है।